खोलीदेले निजर पोल। जयनारायण बखाणिले बीजेपी गाड़ीमा आग को कौन रही बीजेपी प्लान सबू कहीदेले जयनारायण। जयनारायण खोलीदेले पोल। बीजेपी जयनारायण को करा जाउछि अणादेखा। नारी को असम्मान हेउ कि विवादीय मंतव्य सबुबेले चर्चा रे रहिथांती जयनारायण। ओडिशा राजनीति रे एमिति भी कहा जाय जयनारायण जेउठी विवाद सेठी। आज से निज दल को भी काठगड़ा को टाणी आनिछंती। खोद दलर राज्य मुखिया एवं उपमुख्यमंत्री सम्मुखें दलर गुण गारिमा संपर्क में कहिछंती। वरिष्ठ बीजेपी नेता स्वर्गत समीर देंको स्मृति सभारे निज दलर गोई काढ़ी जयनारायण। सभा मंचरू केमिति तांको अणदेखा करुछि से संपर्क में बखाणिबा सह मु बीजेपी रो तड़ाखिया नेता बोली कहिछंती। आ जयनारायण यह कहउथिबा बेले मंच उपरे खोद बीजेपी राज्य सभापति मनमोहन सामल, उपमुख्यमंत्री कनक वर्धन सिंहदेव, राजस्व मंत्री सुरेश पुजारी एवं पूर्वतन राज्य सभापति समीर महांती उपस्थिति रे एमिति कही जयनारायण स्पष्ट कर दैछंती जे बीजेपी भितरे सब किछि ठीक चलिबी। दुई जण जाक एबीवीपी रे थिलु से एबीवीपी रो तोड़ा खाइतले कि के जाने मु एबीवीपी रो तोड़ा खाइतला मु बीजेपी रो भी तोड़ा खाइछि एबीवीपी रो तोड़ा खाइछि स्कूल रो भी 2 3 थर तोड़ा खाइछि कॉलेज रो 4 5 थर तोड़ा खाइछि मु गोटे तोड़ा खिया लोक सब जगह रो मु तोड़ा खाए बीजेपी रो एबे भी साइड लाइन अछि बीजेपी रो साइड लाइन होई रहिछि मते दल रे कोण ठेसा करी रखा जाइछि। से आहुरी मध्य कहिथिले स्वर्गत समीर देंकु दल रे जेमिति सम्मान मिलिबा कथा मिली नथिला तांको विरोध रे लोक लगा जाइथिला। समीर देंक परी मते भी दल सम्मान की गुरुत्व देउनी मो विरोध रे मध्य लोक लगा जाइछि। समीर दे जो हिसाब रे पार्टी गुरुत्व दवार कथा पार्टी गुरुत्व दे कटक रे तार विरुद्ध रे लोक लगा गला बारंबार मोर विरुद्ध रे जेंती आज पर्यंत लोक लगा जाय प्रत्येक रे लोक लगा मो विरुद्ध रे गोटे लोकटे निश्चित भाव रे रहिबो एटा पार्टी रो योजनाबद्ध भाव रे कार्यक्रम ए कार्यक्रम चले समीर दे विरुद्ध रे चले। ए विषय रे राज्य सभापति मनमोहन सामल को पचारिबारु संपूर्ण घटना को एड़ाइबाकू चेष्टा करथिले। जयनारायण सेमिति किछि कहिनांती आपण माने भूल सुनिछंती बोली सांबादिकों को उत्तर देथिले किंतु उपस्थित गणमाध्यम प्रतिनिधि बारंबार एने प्रश्न करिबारु सांबादिकतार नैतिकतार कथा पाठ पढाइबाकू चेष्टा करथिले मनमोहन। स्मृति सभा को आसी ए विषय रे काहे के प्रश्न पचारुछ बोली से तागिद करथिले। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।